जो भारतीय रेल को कभी रुकने नहीं देते और इसके लिए वे अपनी जान को दांव पर लगाते हैं। आंधी हो या हो तूफान, कड़क ठंड हो या जलती गर्मी, ओले बरसें या फिर बरसे पानी, चमके चमकी आसमान में मौसम का हो कोई कहर, तब हम होते साथ रेल के, जब सब होते घर के अंदर। ये ट्रेन हर रोज चलती है, ये ट्रैक हर रोज कई टन का वजन उठाते हैं और इसी तरह मरम्मत का भारी सामान उठाते हैं ट्रैकमैन, जो रेल की सुरक्षा की पूरी जिम्मेदारी का वजन भी उठाते हैं। ये ट्रैकमैन मरम्मत के काम को कम से कम समय में करने के लिए जान का जोखिम उठाते हैं, बिना थके बिना रुके काम करते हैं। पेट्रोलिंग या फुटप्लेट पर सोच एक ही आती मन में, नहीं रेल को कुछ होने देंगे, यही संकल्प मन दोहराता। रेल की जय सोच सोचकर मन पुलकित गर्वित हो जाता। वो रेल के मजबूत सिपाही की तरह अपनी पोस्ट पर अटल रहता है। वो अपने ही लोगों की नाराजगी झेलता है, लेकिन जब तक ट्रेन न गुजरे गेट नहीं खुलता है। हमारा साथ है उनके साथ, क्यों न हो, उनकी जान है रेल के साथ। बिना भूख प्यास की परवाह किए सिर्फ एक फोन कॉल पर दौड़ जाते हैं, जिनकी सहज स्वाभाविक प्रतिक्रिया मौके पर जाना है, गड़बड़ को ठीक करना है, जिनके जीवन का हर पल रेल की गति पर जिंदा है, जिनकी हर सांस रेल के लिए होती है। हर ट्रैक का, हर काम का, हर मरम्मत का, हर इमारत का, पुल का, नट का, बोल्ट का, रेल की गति का, रेल की रफ्तार का, रेल की प्रगति का, रेल के विस्तार का। आओ इन्हें हम नमन करें, वे सम्मान के अधिकारी हैं, और दिलाएं उन्हें भरोसा, हम सब उनके साथ ही हैं।